नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ताज ब्लॉग में। मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त मुमताज। दोस्तों, ड्रैगन क्लब के थ्रू से एक ऑल आसाम क्रिकेट टूर्नामेंट खिलाई जा रही है बोकाघाट में, जिसका आगाज हो चुका है और आज सेकेंड राउंड यहां पर खेली जा रही है। तो इसके बारे में सब कुछ आज मैं आपको बताने वाला हूं, जो इसमें प्राइज मनी कितना देना है, क्या क्या ट्रॉफीज हैं, सब कुछ आगे आपको बताऊंगा, तक बने रहिएगा। शहीद खरगेश्वर तालुकदार मेमोरियल ऑल आसाम लेडर वर्ल्ड T20 चैंपियनशिप 2023-24 भेनी बोकाघाट स्टेडियम 15 तारीख से ये स्टार्ट हुई थी और ये 4 तारीख इसका फाइनल मुकाबला खेला जाना है। और इस टूर्नामेंट को ऑर्गेनाइज किया है ड्रैगन क्लब बोकाघाट ने। ड्रैगन क्लब बोकाघाट ने आप देख सकते हैं, और ये टूर्नामेंट काफ़ी अच्छा और भव्य हो रहा है। टोटल 36 से ज़्यादा टीमें यहाँ पार्टिसिपेट कर रही है। ऑल आसाम बेसिस में ये टूर्नामेंट खेली जा रही है। यहाँ पर देखिए ऑलरेडी एक मुकाबला चल रहा है, सेकेंड मैच यहाँ पर खेली जा रही है दो टीमों के बीच में, और 4 तारीख को फाइनल मुकाबला खेली जाएगी, जिसमें जोरहाट की कई सारी टीमें आई हुई है, शिवसागर, गोलाघाट और कई जगहों से टीमें आई हुई है। तो चलिए थोड़ा यहाँ पर बात करते हैं ऑर्गेनाइजिंग कमेटी से। दोस्तों, ड्रैगन क्लब के सेक्रेटरी हमारे साथ है प्रांजल शर्मा। तो प्रांजल शर्मा, स्वागत है आपका ताज ब्लॉग में। थोड़ा आपसे बातचीत करेंगे इस टूर्नामेंट के बारे में। टूर्नामेंट काफ़ी भव्य हो रहा है, जैसे कि मैंने पहले ही बताया 34-35 टीमें यहाँ पर पार्टिसिपेट की है। जोरहाट के, गोलाघाट, शिवसागर और आसाम के कोने कोने से टीमें आई है। तो इस टूर्नामेंट के बारे में थोड़ा सा बताइए, अकमान अपनी कबो ने कि ये टूर्नामेंट अभी। नमस्कार, আমি শহীদ খৰগেশ্বৰ তালুকদাৰ পুৰণি, আমি অসম আন্দোলনৰ প্ৰথম শহীদ খৰগেশ্বৰ তালুকদাৰ, তেখেতৰ 10 ডিচেম্বৰ তাৰিখে আমি সদৌ অসমত আমি শ্বহীদ দিৱস হিচাপে পালন কৰোঁ। আৰু সেই সংগতি ৰাখি আমি যোৱা ডিচেম্বৰ 15 তাৰিখৰ পৰা শ্বহীদ খৰগেশ্বৰ তালুকদাৰ পুৰণি সদৌ অসম ভিত্তিত আমি ক্ৰিকেট প্ৰাইজ মনি প্ৰতিযোগিতা আয়োজন কৰিছোঁ। ইতিমধ্যে খেলসমূহ অনুষ্ঠিত হৈ আছে। যোৱা কালি 27 ডিচেম্বৰ তাৰিখৰ পৰা আমাৰ ছেকেণ্ড ৰাউণ্ড আৰম্ভ হৈছে। আমি আশা কৰা ধৰণে বহুত ধুনীয়াকৈ অনুষ্ঠিত হৈ আছে, আৰু বোকাঘাটবাসীৰ সহযোগিতাত আমি এই খেলখন অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। আৰু প্ৰত্যেকজন ক্ৰীড়াপ্ৰেমী ৰাইজক আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ অহা 4 জানুৱাৰী 2024 তাৰিখে আমাৰ ফাইনেলখন অনুষ্ঠিত হ'ব। আমি ৰাতি অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ, আৰু ডে নাইট হ'ব হয়। আৰু এই ক্ষেত্ৰত আমি সমূহ ক্ৰীড়াপ্ৰেমী ৰাইজক আমি নিমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ। এই মজিয়াপৈ আপোনাৰ ইউটিউব চেনেলৰ মজিয়াপৈ আমি সকলোকে নিমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ। আশা কৰিছোঁ সকলোৱে সহায় সহযোগিতা আৰু দিহা পৰামৰ্শ আমি আন্তৰিকতাৰে কামনা কৰিছোঁ। কিবা ডিজে কিবা পাতিছে নেকি আপোনালোকে? হয়, আমি যিহেতু ৰাতি পাতিম আৰু ডিজে আৰিয়ানক আমি নিমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ, তেখেতৰ ডিজে প্ৰগ্ৰেম এটা হ'ব। আৰু আমাৰ যিটো চেৰেমনি হ'ব তাতে আমি ডিজে প্ৰগ্ৰেম অনুষ্ঠিত কৰিম, আৰু খেলখনৰ মাজতো আমি ডিজে প্ৰগ্ৰেম আমি অনুষ্ঠিত কৰি যাম। হয় হয় হয়, মানে ডিজে লগত মানে খুব মানে IPL টাইপ হৈ যাব, ডাঙৰকৈ হ'ব, মানে ন চেলিব্ৰেশ্যন হ'ব খেলখন ডাঙৰকৈ। কোনোবা চিফ গেষ্ট স্পেচিয়েল মাতিছে নেকি আপোনালোকে? আমি নিমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ, আমি ক্ৰীড়াবিদ কেইবাজনো, আমাৰ বিশিষ্ট ক্ৰীড়াবিদ আমাৰ উপস্থিত থাকিব, বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা আমাৰ ক্ৰীড়াবিদ আমি তেখেতসকলক নিমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ। আৰু আমাৰ মুখ্য অতিথি হিচাপে থাকিব আমাৰ সকলোৱে শ্ৰদ্ধাৰ আমাৰ বোকাঘাট সমষ্টিৰ শ্ৰীযুত অতুল বৰা ডাঙৰীয়া আমাৰ বিশিষ্ট অতিথি হিচাপে আমাৰ থাকিব। ঠিক আছে, থেংক ইউ ছ' মাছ আমাৰ লগত কথা পতাৰ কাৰণে। আৰু কোনটো মেটচবিলাক আপোনালোকৰ ভালকৈ হওক, ফাইনেলকৈ ভালকৈ হৈ যাওক, আৰু অল দ্য বেষ্ট ফৰ দ্য। ধন্যবাদ, আপোনালোক বহুত ধন্যবাদ থাকিলে। আপুনি সুদূৰ যোৰহাটৰ পৰা আহি আমাৰ যেন এই প্ৰতিযোগিতাখন যেন আপুনি উপভোগ কৰিছে আৰু আমাক যে সহায় সহযোগ আগবঢ়াইছে, তাৰ কাৰণে আপোনাক বহুত বহুত ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিলোঁ। থেংক ইউ ছ' মাছ। जैसे कि शर्मा जी ने आपको बताया, 4 तारीख को फाइनल मुकाबला खेला जाना है। कई सारे विशिष्ट व्यक्ति रहेंगे और ये फाइनल मुकाबला रात को खेली जाएगी। दिया दोस्तों दूधिया रोशनी में खेली जाएगी, फायर वर्क्स होंगे, डीजे आर्यन रहेंगे और कई सारे विशिष्ट व्यक्ति पहुंचेंगे इस फाइनल मुकाबले में। बहुत ही भव्य और शानदार होगा फाइनल मुकाबला। फिलहाल दूसरे राउंड का ये मैच खेला जा रहा है बोकाघाट स्टेडियम में। ये देखिए, थोड़ा मैं आपको बोकाघाट स्टेडियम दिखा दूँ, देखिए कितना शानदार और भव्य ये देखने में लगता है। फिलहाल सेकेंड राउंड का मैच खिलाया जा रहा है, क्या पता कल इसी में से कोई भारत को रिप्रेजेंट करे, असम को रिप्रेजेंट करे इस T20 मुकाबले से, क्योंकि ग्रास रूट लेवल में कोई भी मुकाबला ऐसे ही शुरुआत होती है और इसी के बीच इसी से कोई ना कोई बाहर निकलता है। दोस्तों, बोकाघाट से ही उमा छेत्री आती है, पहली इंडियन महिला क्रिकेटर
जो कि आसाम से आती है, बोकाघाट के इसी ग्राउंड से निकली हुई है और आज इसी ग्राउंड में ऑल आसाम बेसिस में T20 क्रिकेट टूर्नामेंट खेलाया जा रहा है, जिसका फाइनल मुकाबला 4 तारीख को खेली जाएगी दूधिया रोशनी में दोस्तों। तो भारी से भारी संख्या में पहुंचे ड्रैगन क्लब के सौजन्य से ये मैच, ये टूर्नामेंट खिलाया जा रहा है दोस्तों। तो यहाँ पर आप 4 तारीख को पहुँच जाइए फाइनल मुकाबले के लिए, DJ का मज़ा लीजिए, फाइवर्स का मजा लीजिए, बहुत ही शानदार होगा, बिल्कुल आपको लगेगा आप एक इंटरनेशनल मैच देख रहे हैं, ऐसा माहौल क्रिएट किया जाएगा फाइनल के दिन। फिलहाल दूसरे राउंड का मैच प्रगति पर यहां पर देखिए, और इस बीच उछाल के खेल लिया है कीपर के दस्तानों में मैच, कैच जा फंसी है दोस्तों। आज का वीडियो यहीं तक रहा, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आगे शेयर करें, लाइक करें और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, और फेसबुक पे देख रहे तो फॉलो करें दोस्तों। ड्रैगन क्लब से खिलाई जा रही ये T20 टूर्नामेंट ऑल आसाम बेसिस में, जिसका फाइनल मुकाबला एक बार फिर से बता दूं 4 तारीख को खेली जाएगी इसी मैदान में।